মাঝে মাঝে মধ্যে ভাঙা বলতে বলতে যাব ঠিক আছে আপনাদের ভালো তো আপনাদের ভালো থাকাই সবচেয়ে ভালো হয় ঠিক আছে আজি আমার রাতি পুয়াই এই খবর আপনাদের গুড খাইছে সকলকে মই ধন্যবাদ জানাইছো हम बहुत चुनाव जैसा भाषण नहीं करेगा पांच से मुद्दा हम उठाएगा पांच से बात हम करूंगा और इसी में ही आप समझ पाएगा कि आगे का पांच साल हमारा कैसा होगा पहला बात यही है कि अल्प दिन आगे अमी पाथर का नीचे छिलाम রাস্তার সমস্যাটা বহুত বড় হয়ে গেছিল ওই সময়ে যে এখনটা প্রবলেমটা সলভ হয়ে গেছে না রাস্তাটা ভালো হয়েছে না এখন ওই দোকানি ব্যাপারীগুলো এখন খুশি আছে ঠিক আছে ওই দিন তো ওরা বহুত নারাজ ছিলাম ঠিক আছে আমি ওনাকে বলছিলাম কি কিছু একটা আমাকে সময় দেন কাজটা হয়ে যাবে এখন ভালো করে কাজটা হয়ে যাবে আরো পাথর কান্দি যেগুলা রাস্তা বাকি রয়েছে আগামী এক সালের মধ্যে সবগুলা কাজ আমি নিজে আসি বসে সব কিছু করে দিব বাগানে লাইনে রাস্তাগুলা হবে আর পাথর কান্দিতে বাকি যেগুলা কাজ রয়ে গেছে এটা হয়ে যাবে গ্রীষ্মের বলছে পাথর কান্দিতে ওনাকে একটা সিভিল সাবডিভিশন চাই আপনাদের কো চাই কি আমি বলে গিয়েছি এই জায়গায় এইবার পাথর কান্দিতে আপনারা সিভিল সাবডিভিশন হবে সঙ্গে সঙ্গে ঝগড়া হবে না রাতারানি পাথর কাটি ওগুলা ধরবে হবে না একটা রাতারানিতে আলাদা সব ডিভিশন করে দিব একটা পাথর কাটিতে আলাদা সব ডিভিশন করে ঝগড়া ঝুড়ি হবে না ওই লক্ষ্মণ অর্কিস্টের দুই ভাই আর বড় ভাই কৃপা সবাইকে সন্তুষ্ট করে দিয়েছি ঠিক আছে দেখো দেরি ঝগড়া হয়ে থাকবে রাতারানি পাথর কাটি আর ঝগড়া হলে কাজটা পিছিয়ে পড়ে যায় তো ওই জন্য আমি বলে বলে গেলাম আর আমি বলে দেওয়ার মতলব পুরো 100% হবে আমি কংগ্রেস নেতা গ্যারেন্টি আমি দেবা ঠিক আছে আজকাল কংগ্রেস কেন করে কি গ্যারেন্টি নেতা হয় আরে বাবা কবি গডরেজ কোম্পানি বার কো গ্যারেন্টি নেতা হয় যা কবি টাটা কোম্পানি বার কো গ্যারেন্টি নেতা হয় যা जिसका सामान खतरा है वही गारंटी देता है जिसका सामान रखता है उसका कॉन्फिडेंस है भाई बुलेट बुलेट हीरो हीरो ये इसमें कोई गारंटी नहीं होता है आप कांग्रेस का बात देखिए जब जवाहरलाल नेहरू था इंदिरा गांधी था राजीव गांधी था सोनिया गांधी था तो गारंटी आप में नहीं हुआ अभी जब पावर में नहीं है तब बोलना गारंटी देगा देखिए तो अभी मोदी जी का तो पुराना 500 रुपया तो एखन की दुकानी निबे होता निबे ज्यादा घर थके गए ऐसा म्यूजियम जैसा हो गया ना ऐसा तो क्यों निबे ना एखन खाली देखा ही देखो ऐसा 500 बता की हमें वैसा ना बीमार है ना ऐसा अखन कांग्रेस जिनिस एरकम हो गेल पुराना 500 टका नोटे जीरो का अवस्था पूरा देशे कांग्रेस एखन एरकम पूरा देशे ओनार सरकार यूपी ते नाई बिहारे नाई ओनार सरकार आसामे नाई नागाले मणिपुर केउ जगाई नाई जखन सरकार नाई तखन तुम्हार गारंटी की भैलू आछे की भैलू रयेछे किछु भैलू रयेछे कि আমি আপনাকে বলে বলতে চাই যে আমি গ্যারেন্টি গ্যারেন্টি দিব না এক কেজি কিনলে দুই কেজি ফ্রি ওই রকম গ্যারেন্টি আমি দিব না ঠিক আছে আমি একটা শুদ্ধ মন নিয়ে আপনাদের জন্য কিছু করার আমার বল আছে একটা শুদ্ধ অন্তর নিয়ে আমি বলবো
আপনারা শুনুন আর আপনারা আমার আগে আমি যে রকম প্রতিশ্রুতি দিয়েছিলাম ওই রকমে আমি কাজ করেছিলাম আর ওইটাই আপনাদের আমার উপরে বিশ্বাস ওইটাই থাকতে লাগে ঠিক আছে বিশ্বাসে ভগবান পাওয়া যায় আজকে চৈতন্য মহাপ্রভুর জন্মদিন চৈতন্য আজ হোলি ভগবান কো কেউ আমি দেখতে পাইছে কি না এটা ভগবান তো কলি যুগে দেখতে পাই কি হ্যাঁ এটা তো সম্ভব নয় কিন্তু বিশ্বাস একটা কি ভগবান আমার উপরে আছে আর ভগবান আসা থাকার জন্য আমরা এই পৃথিবীতে আছে শান্তি পূর্বক আছে এটা একটা বিশ্বাস সবচেয়ে ডাঙর কথা পৃথিবীর বিশ্বাস বিশ্বাসের উপরে কেউ কিছু নাই তো এই বিশ্বাসটাকে আগত রাখি আমি দুই চারিটা কথা আমি কম প্রথম হয় আমার মা কত রকম এটা আমি ইয়াতে 830 টাকা পাইছো না নাই পাইছো 16,000 हमारा मां 830 रुपया महीना पाठा करने में मिला है ठीक है 16,000 नहीं मिला जितना मां और बहन ये 830 रुपया नहीं मिला हम सबको दिलवा देगा सबको दिलवा देगा एक फैमिली में एक 830 रुपया वाला स्कीम पाठा करने में मिलेगा ठीक है साथ साथ में जो 830 रुपया था उन प्रति मासिक एखन मासिक ओटा 3,000 टका होगा 830 टका का 3,000 टका हो जाए আপনারা দেখুন 3 কেজি চাউল এখন ফ্রি পাই 35 কেজি চাউল রেশন দোকানে কিছু কাটাকাটি করার পিছিয়ে হলে 20 কেজি চাউল বিনা পয়সায় পাওয়া যায় 20 টাকা করে কেজি হলেও হাম লোকো কেতনা মিল রা হ্যায় 600 রুপিয়া কম সে কম 3,000 রুপিয়া মা কো মিল জায়েগা 3,000 से सो हो गया ना एक महीना में ऊपर में कॉलेज का एडमिशन फ्री टेक्स्ट बुक फ्री तो आप देखिए कांग्रेस हम लोग को क्या देता था सूटा कंबल लुंगी धोती ऐसा है ना तो सूटा लुंगी धोती कंबल 5 साल में एक बार देता था पूरा हिसाब करिए 1,000 रुपया है ना सूटा का लुंगी का धोती का कंबल का पूरा धूप की दिए 1,000 रुपया आता है तो भी हम 1,000 रुपया का जगह में 5 साल में 1,000 और हम महीना 3,600 रुपया मिलेगा आप डिफरेंस देखो अभी हमारा मालूम हुई बंधन में से लोन लिया है ना लाइफ है कितना लोगों का अरे भाई आप लोग का क्यों होता है वो तो माँ लोगों का रोल है कि माँ लोगों का नाम लेके रोल लेके बाबा लोग खा करते हैं क्या तो माँ लोग किसका किसका है तो गांव में तो हर किसी का होगा 1,40,000 2,00,000 है ना तो सप्ताह में देना पड़ता है ना 40 सप्ताह रिटर्न करते हो रहता रोल ना और रिटर्न करोगे ना पाले हुए ऐसे पूरा हवा करे तू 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 है ना पूरा हवा करे हुआ तो एकों हमें अपना के कथा दिए थे कि जो तो बोला माँ कोई बंधन में माइक्रो फाइनेंस से के लोन लिए सिलाम सारा लोन हमें रिटर्न करेगी तो लोन लिया है तो हमें रिटर्न কেন আমিও ভাড়া পেটে থেকে বাড়ি হয়েছিলাম আমার রাজনীতির সবচেয়ে বড় বিন্দু মা ও ভগিরা কষ্ট থাকতে হবে এইটাই সবচেয়ে বড় এখন মার অ্যাকাউন্টে 3,000 টাকা আসার পরে চাউল বিনা পয়সার হওয়ার পরে লোন থেকে মুক্ত হয়ে যাওয়ার পরে একটা ভালো জীবন আমার চলার হবে হবে কি না তো এইবার আমার
আমি টোটাল কাস্ট একটা 830 টাকা সোলে পাওয়ার জন্য কাজ করবে। সোলে পাওয়ার পরে 830 টাকাকে আমি নিয়ে যাব 3000 টাকা, তাহলে থাকবে কি? আর উপরে আপনারা বড়টা বন্ধন ব্যাংক কিস কিস কাজ কাজ প্রতি সপ্তাহে ওই থেকে আপনাদেরকে মুক্ত করে দিব আমি, ঠিক আছে? এখন মহিলা সেলফ হেল্প গ্রুপ আছে, ওই গ্রুপটাকে আমি দিয়েছিলাম ফার্স্ট 25,000 50,000, এবার আমি ওনাকে দিবে 1,00,000 আর 2,00,000, টোটাল 3,00,000, টোটাল 3,00,000 রুপিয়া মিলেগা মহিলা সেলফ হেল্প গ্রুপ কো। আর অভি হামারা বহন কো স্কুটি মিলা হ্যায় কি নেই মিলা? जो फर्स्ट डिविजन मिला उनको मिला ना हायर सेकेंडरी, तो लेकर उनको भी बुरे चाहिए क्या? चाहिए सचमुच चाहिए, लाइसेंस हो गया नहीं हुआ क्या? हो गया सचमुच हो गया लाइसेंस, तो कौन सा कला का बुलेट चाहिए? देखिए हाँ ये क्या नाम मेरा हम सब सुना है, ये इसका नाम क्या है? सोशल को एक क्या नाम मेरा हम सब पूरा सुना है। अच्छा अभी हमारा मोटरसाइकिल का कलर बीजेपी कलर का मिलेगा, ठीक है ना? यह कोई नहीं होगा। अभी देखो स्कूटी इस टाइम स्कूटी मिला था खाली हायर सेकेंडरी को, अभी स्कूटी मिलेगा डिग्री और यूनिवर्सिटी जाने वाला लड़कियों को भी अभी स्कूटी मिलेगा, बुलेट भी मिलेगा, बुलेट भी मोटरसाइकिल मिलेगा, तुम कुंभ भी क्या पेंडल भरेगा और बात का बात है, मोटरसाइकिल मिलेगा, लेकिन मोटरसाइकिल का पीछे माँ और बहनी होगा वो वाला सीट नहीं होगा, ठीक है? वो वाला सीट होने से कॉलेज जाना है करीमगंज लोग समझ आएगा हरदा गांधी कॉलेज होगा नहीं। तो जो भी है हम लोग ऐसे असम को आगे लेके जाएगा, हमारा लड़का लोग को फ्री में कॉलेज का एडमिशन हुआ, फ्री में टेक्स्ट बुक मिला, लेकिन नौकरी नहीं मिलने से पढ़ाने से क्या फायदा है ना? अभी हमारा विश्व रुपया मान लो कि वो एलपी स्कूल है मातृभाषा और शिक्षा और कॉलेज में वो देखता, ठीक है ना? একটা রেডি রাখো, আমি আপনাকে একটা প্রমিস করেছি 2021 সন থেকে 2022 সালে মার্চ মাসের আগে আমি 1,00,000 লোককে সরকারি নকরি দিব, 1,00,000 গন্তি করে করে 1,00,000 পুলিশের নাম বলি আছে না? আসাম পুলিশ শিক্ষক পিডব্লিউডি হেলথ সব মিলি টোটাল 1,00,000 লোক আমি চাকরি দিই, 1,00,000 আর কারো পরা মোক 1 কোটি লাগে, ঠিক আছে? কেন চাকরি দিলে কারো পরা পয়সা লইছ নাকি? কিন্তু কংগ্রেসের বিগত অঙ্গনবাড়ি মে ভি 1,00,000 রুপিয়া হ্যাঁ খা না। অভি আপ দেখিয়ে ডিএসপি मेडिस्टर जैसा लोगों को नौकरी मिल रहा है किसका? रिक्शा चालक का लड़का को, ठेला चालक को लड़का को, इसलिए बीजेपी का सरकार में नौकरी देने में कहीं 1 रुपया का लेना देना नहीं। अभी जो ये 1,00,000 लड़का को नौकरी मिलेगा ना, गुवाहाटी में जब अपॉइंटमेंट लेकर लाने जाएगा हमको मिठाई भी खिलाना नहीं है, हम ही सब लोग को मिठाई खिला देंगे। लेकिन एक बात है, एक पूरा बुरा काम हमारे समाज में अभी हो रहा है, नौकरी वोकरी मिलने का बाद लोग पिताजी माता जी को नहीं देखता है ना? ये आजकल थोड़ा सा ये बुरा काम हो रहा है, हमारा यही लक्ष्य होगा। हाँ देखिए मंदिरों को ऐसो भगवान को अभी देखा नहीं, মসজিদের কইছো আল্লাহ তো দেখা নাই, তো ঘরের মা বাবা আছে
এইটো আমাৰ কাৰণে সবচে ডাঙৰ ভগৱান। जो एक लाख रुपए का नौकरी मिलेगा लड़की, उनसे उसको कुछ नहीं चाहिए, खाली एक ही कंडीशन है, तुम लोग घर आके तुम्हारा पिता माता जी को तुमको देखना पड़ेगा, इतना ही मेरा कंडीशन। और आगे कुछ नहीं, आप देखिए अभी एक लाख रुपए का लोगों को, लड़की लोगों को नौकरी मिल जाएगा, बाकी जो लोगों को हाथ में नौकरी नहीं लगेगा, हम स्वयं स्कीम जो 50,000 हर युवाओं को मिलता है, ये साल में हम 2 लाख करके टोटल 10 लाख लड़का को हम स्वयं स्कीम दे देगा। तो पिछले लोग आगे पीछे जो भी है, सारा युवाओं को ये स्वयं मिल जाएगा, ये मेरा वादा है, ठीक है ना। 2 लाख करके 10 लाख बहुत ज्यादा है, हमारा कार्यकर्ता और बाकी युवाओं को कवर करने के लिए बहुत जबरदस्त है, सबको मिल जाएगा, ठीक है। अभी आप 2 साल और बात मुझको बोलना है, जैसे हमने कॉलेज में अभी एडमिशन फ्री कर दिया, ठीक है ना, एडमिशन का फ्री, टेक्स्ट बुक का फ्री, तार पड़े सतारा ভাষা দিলে না ছোট সময় গরমও ভুল আছে না, গরমও ভুল আছে, ঠিক আছে হব, তারপর 2 মিনিট নিশা করি দিও, তার বেশি নালাগে। আচ্ছা কলে যেতিয়া গাঁর ল'ৰা ছোৱালী সময় হয়, টেক্সট বুক ফ্রি, এডমিশন ফ্রি, কিন্তু কলে যোৱাৰ সময়ত ল'ৰা ছোৱালী বাবা মা খুঁজে যে 100 টকা দে, কিয় টেম্পো ভাড়া, বাসের ভাড়া, ক্যান্টিনের খরচা লাগে কি না, খুঁজে না বাচ্চা মেয়েকে খুঁজে না কলেজ চলবে, খুঁজে না খুঁজে। এটা আমার সরকার একটা স্কিম লব, সেইটো হল যে যি ল'ৰা ছোৱালী কলেজত যাব তার অ্যাটেন্ডেন্সের বিপরীত सब लड़का लोगों को, लड़की लोगों को डेली 100 रुपया मिलेगा। आप देखो अभी लड़का का, लड़की का, युवा युवाओं का, युवतियों का एडमिशन फ्री हो गया, किताब फ्री हो गया, कॉलेज जाने का खर्चा भी सरकार ही उठाएगा। अगर ये जतना में काम हो रहा हो, अगर ये सब हो जाता है, सचमुच हमारा असम में शांति होगा कि नहीं बताइए, होगा कि नहीं। 820 रुपया 3,000 हो जाएगा, फ्री राइस चलते रहेगा, माँ का लोन माफ हो जाएगा, 100 रुपया कॉलेज जाने में मिलेगा, लड़की स्कूटी मिलेगा, लड़का को भरोसे के बीजेपी का लड़का मिल जाएगा, ठीक है, साथ में फ्री राइस भी चलते रहेगा, बिना मूल्य साल पाई होगी वो। तो ये सब हो जाने से पूरा असम शांति का हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, तो ये करना चाहिए कि नहीं चाहिए, सही है ना। तो किसने को जिताएगा ना, जीतेगा ना, ठीक है सर, আপনারা জানেন কংগ্রেস ও ইউডিএফ অভি অল দোস্তি হো গিয়া, পেলে ইলু ইলু থা অভি সাদিয়ে হো গিয়া, ঠিক আছে। তো পেলে কংগ্রেস ও ইউডিএফ কা চুপকে চুপকে ফায়দা মি ওয়াই লাগে, পুরা শর্মা রহা থা, অভি পুরা তো জো হো গা ওরা সাদিয়ে কর লো, मेरा कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन 2-3 बार हम लोग को सोचना चाहिए। हमारा आसमान भाई पूरा दुनिया में जाते घूमता है और जाके बोलता है कि हमारा माँ बहन जितना हिस्सा का बच्चा जन्म दो, ठीक है, तो हमारा माँ लोग क्या बच्चा जन्म देने वाला मशीन है क्या, आपको लगता है क्या,
आप देखो कैटा बच्चा जन्म दीवर कारण मोर माये मोक दस माह दस दिन तक रखी पेट में दस महीना दस दिन हमको रहना पड़ता है, फिर डिलीवरी का समय में लेबर पेन होता है, वो जो पेन होता है कभी लड़का लोगों को मालूम नहीं चलेगा, वो खाली मां लोगों को ही मालूम चलता है वो कैसा कितना पेन है। अगर डॉक्टर नहीं है, नर्स नहीं है, कैप्टन मार उस समय गुजर भी जाते हैं ना, यह हमारा दुख की बात होता है। हम लोग सोचते हैं वो बच्चा में ऐसे मां पेट में लेके जन्म दे देता है, लेकिन एक एक बच्चा जन्म देने में कितना तकलीफ है यह हम लोग कभी नहीं समझेगा। अगर आजमल का पेट में बच्चा होता था तो वो समझ जाता है क्या है। तो मैं आजमल को बोलता हूं, आप बोलते हैं मां में बच्चा पैदा करो, लेकिन मेरा मानो बोलना सही है, हम लोग नहीं करेंगे आजमल, सब आप पैदा करो। सत्ता देखिए बीजेपी और यूडीएफ का, कांग्रेस और यूडीएफ का बीच में डिफरेंस क्या है? हम कोई कॉम्युनल ओम्युनल नहीं है, कोई हम हिंदू मुसलमान ये सब काम नहीं करता, लेकिन हमारा सोच ये है कि मेरा जो मां है, मेरा जो बहन है, वो डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर बनेगा, टेट का टीचर बनेगा, समय होने में मां भी बनेगा, ठीक है ना। लेकिन यूडीएफ सोचता है कि डॉक्टर इंजीनियर कुछ मत बनो, खाली बच्चा पैदा करो। तो यही डिफरेंस है। अभी आप बोलो उन पिता माता नहीं चाहेगा कि उनका बेटा डॉक्टर हो, उनका बेटा इंजीनियर हो, इसलिए हमने कॉलेज में एडमिशन फ्री किया, अभी 100 रुपया डेली दूंगा, स्कूटी दे रहा हूं, আমি যি করব লাগে ছোৱালীৰ কাৰণে সব কৰি আছো, কাৰণ আমাৰ কাৰণে ছোৱালী বিলাক দুৰ্গা হয়, লক্ষ্মী হয়, সৰস্বতী হয়, মোৰ মা হয়, আৰু উনকে লিয়ে লক্ষ্মী লোক কিয়া হয়, বচ্চা বনাবলে ৱালা মেচিন, খালি ডেইলি বচ্চা বনাও। অগৰ ইয়ে লোক চৰকাৰ বনেগা तो क्या करेगा, अरे भाई लड़की कॉलेज नहीं जा सकता है। अगर कांग्रेस और यूडीएफ का सरकार बनेगा फिर बोलेगा लड़की ये कपड़ा नहीं पहन सकता है, वो कपड़ा नहीं पहन सकता है, स्कूटी नहीं चलाएगा लड़की लोग, यही सब तो बता जाएगा ना, आएगा कि नहीं। वो हम बोलता है कि 24 साल में शादी करो, वो बोलता है सर 12 साल में ही शादी करो। तो मेरा जो खून गर्म हो जाता है, इसलिए खून गर्म होता है, कोई इसमें मदद का बात नहीं होता है। मेरा यही बात है, समाज में मेरा मां लोगों का भी सम्मान होना चाहिए, मेरा बहन लोगों का भी सम्मान होना चाहिए, इसलिए उनका पेट से ही आज हमारा जन्म हुआ है। बिना मां कोई बेटा जन्म हो पाएगा क्या? बिना मां कोई बेटा जन्म होता है? तो इसलिए हमको लोन भी माफ करना है, 3,000 रुपया महीना भी देना है, 100 रुपया कॉलेज जाने में भी देना है, और हमारा मां लोग, हमारा बहन लोग शिक्षित होकर पूरे समाज का उन्नयन करे, समाज का कल्याण करे, ऐसा ही बात है। तो अभी जब मिसोपिया काउंसिल का बात आया, इसलिए मेरी टाकू कर दिया, किसके मां है ना, करो पूरा महिला आगे बढ़ो, जितना हो सकता है महिला का सशक्तिकरण हो। और एक बार है, अभी क्लास 5 तक हमारा विष्णुप्रिया मणिपुरी भाषा में ही स्कूल में टीचिंग होगा, ठीक है ना। हमारा जितना अपना भाषा है सबको संरक्षण करना है। अभी हम आसाम में ये नियम बनाया हूं, क्लास 5 तक असामिया लोग असामिया में पढ़ेगा, बंगाली बंगाली में पढ़ेगा, विष्णुप्रिया विष्णुप्रिया में पढ़ेगा, सब लोग अपना भाषा में पढ़ेगा क्लास 5 तक।
बात इंग्लिश स्कूल में जाओ, हिंदी स्कूल में जाओ, ये अपना अपना बात है, लेकिन अपना भाषा को हम लोग को जिंदा रखना चाहिए। इसके लिए अभी कुल मिला के 43,000 टीचर हम लोग अपॉइंटमेंट करने जा रहा हूं, भाषा का शिक्षक। तो कितना सुविधा होने वाला है हमारा सरकार आने, कांग्रेस का गारंटी वारंटी नहीं है, ये तो हमारा प्रतिबद्धता है, दायबद्धता है, हमारा ये संकल्प है, हम लोग ये करेगा। हमारे योजना करते हो तो कहो अभी समाज को सुधारना चाहता हूं। तो आप लोग हमारा साथ में है ना, है ना? वो बच्चा जन्म देने वाला पार्टी में है कि शिक्षा देने वाला पार्टी है, ठीक है ना? रास्ता बनाने वाला पार्टी में है कि बच्चा जन्म देने वाला पार्टी में है? कभी पहाड़ कंडी में रास्ता दुकानी में खुश है ना, वो भी बहुत कल्याण रहा था एकदम। अभी खुश है किसने तुम? ठीक है इलेक्शन के बाद में एक बार आ जाऊंगा रास्ता में। अभी बोलो थोड़ा सा, अभी वो रास्ता में डिवाइडर बना के एकदम A1 रास्ता बना दूंगा, ठीक है? बहुत बढ़िया रास्ता बन जाएगा। तो सब लोग मेरा साथ अभी बोलिए, इसमें लोग का हम लोग को आशीर्वाद दे रहे हैं, है ना? बेटा बहुत काम कर रहे, गीता को पढ़ो, बच्चा का सुनो सुनो, बच्चा का नाम बाद में होता है, पहले जन्म होना पड़ता है। तो पहले विधायक बनो, और मेरा टारगेट है 25,000 वोट की खर्च करो, लिविंग। तो 15,000 से नहीं होगा, 25,000 के लिए काम करो, ठीक है? हो गया? तो मेरा सर सुनिए, भारत माता के, भारत माता के, नरेंद्र मोदी, कृपा मोरा, कृष्ण गोपाल, बंदे, बहुत बहुत धन्यवाद सबको। होली का प्रणाम, दोबारा होली के लिए सबके आना शुभेच्छा।